हे गाइस, मैं प्रियंका। आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में एलडीसी कट ऑफ के बारे में और टाइपिंग टेस्ट के बारे में थोड़ा बहुत समझा था। आज हम डिटेल में टाइपिंग टेस्ट की बात करते हैं, जिसमें 2 टेस्ट होते हैं, स्पीड और एफिशिएंसी। स्पीड में हिंदी और इंग्लिश दोनों में होती है। हिंदी की बात करें तो 40 वर्ड पर मिनट लिखने होते हैं। टोटल 10 मिनट का टाइम मिलता है और टोटल 25 मार्क्स मिलते हैं। वहीं इंग्लिश की बात करें तो 50 वर्ड पर मिनट लिखने होते हैं और 10 मिनट का टाइम मिलता है, 25 मार्क्स मिलते हैं। और एफिशिएंसी की बात करें तो एफिशिएंसी में हिंदी और इंग्लिश दोनों में होती है। वहीं 40 वर्ड पर मिनट और 50 वर्ड पर मिनट 10 मिनट का टाइम मिलता है। टोटल टाइम की बात करें तो 40 मिनट का टाइम मिलता है। और अगर एलडीसी टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो टोटल 100 नंबर की होती है। वहीं हम 40 वर्ड पर मिनट हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख रहे हैं तो 25-25 मार्क्स मैक्सिमम मिलते हैं। और हम मिनिमम की बात करें तो मिनिमम क्राइटेरिया 9 नंबर होता है, जो 9 नंबर लाना ज़रूरी होता है। अगर हम 10 मिनट में वर्ड की बात करें तो 400 वर्ड लिखने होते हैं टोटल 10 मिनट में, और 500 वर्ड इंग्लिश में लिखने होते हैं। हिंदी में 400 और इंग्लिश में 500, 10-10 मिनट में। और हम पर वर्ड की बात करें तो एक वर्ड सही लिखने पे हमें कितना मार्क्स मिलता है, तो एक वर्ड सही लिखने पे हमें मिलता है 0.05 इंग्लिश में। और हिंदी की बात करें तो हिंदी में मिलता है 0.0625। हिंदी थोड़ी टफ होती है और इंग्लिश थोड़ी इजी होती है। आगे हम एफिशिएंसी टेस्ट की बात करते हैं। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि एफिशिएंसी टेस्ट हम 15 से 20 दिन में सीख सकते हैं, क्योंकि ये एक थ्योरी बेस होता है। क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि हमें याद करने होते हैं। अब लोग सोचते हैं कि एफिशिएंसी टेस्ट मतलब स्क्रीन पे शो होगा। नहीं, वो स्क्रीन पे शो नहीं होता, हमें अलग से पेपर मिलता है उसके लिए। पेपर में क्वेश्चंस होते हैं जो पूछे जाते हैं, हमें स्क्रीन पर टाइप करने होते हैं कीबोर्ड के ज़रिए। हम ये इसकी बात एफिशिएंसी की बात करें तो एमएस वर्ड पर ही काम करना होता है। पिछले जो एग्ज़ाम्स हुए थे वो एमएस वर्ड पर ही करवाए गए थे। बाकी हमें एक्सेल भी मिल सकते हैं। मेरे हिसाब से 80% चांस है कि हमें एमएस वर्ड ही मिले। तो आगे हम फ़ॉन्ट की बात करते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में कौन कौन सा फ़ॉन्ट होता है, तो हिंदी में देखें तो कृतिदेव होता है 010, कृतिदेव 010 होता है। वहीं इंग्लिश की बात करें तो कैलिब्री फ़ॉन्ट मिलता है। हिंदी और इंग्लिश में यही फ़ॉन्ट मिलते हैं। और हम अगर ऑल ओवर बात करें तो 100 नंबर का होता है, जिसमें कि आराम से हम 90 प्लस 95 प्लस नंबर आराम से इजीली गेन कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत इजी होता है और लोग 3 से 4 महीने में आराम से सीख सकते हैं। अभी हमारे पास उतना टाइम है 3 से 4 महीने का, क्योंकि अभी 15-20 दिन में तो इसकी आंसर की आएगी, फिर 2-3 दिन उसकी आपत्तियाँ लगेगी और उसके कम से कम 1 महीने बाद रिज़ल्ट आएगा। मतलब ये टोटल मिला के 2 महीने का टाइम तो रिज़ल्ट आने में है। रिज़ल्ट के बाद मिनिमम जो डेज़ होते हैं वो 45 डेज़ होते हैं। 45 डेज़ के बाद ही हमको ये एग्ज़ाम करवाए जाते हैं। तो लगभग देखा जाए तो 3 से 4 महीने का टाइम है। 3 से 4 महीने में हम आराम से 40 वर्ड पर मिनट उससे ज़्यादा ही ला सकते हैं और 50 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में ला सकते हैं। तो हम ऐसे टोटल मिला के 95 प्लस नंबर आराम से गेन कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।